বেশ হয়ে গেল বেরোতে, অন্য লোকদের নিয়ে এসছে ওখান থেকে, ইংরেজিগুলোকে ছেড়ে দিয়েছে ওখানে। आगे बर्फ गिरने वाली। साउंड कितना अच्छा लग रहा है ना। ये देखिए लक्ष्मण झूला जो कि अभी बंद हो गया है, टोटली क्लोज कर दिया गया है इसे। और सब यहाँ पे राफ्टिंग करते हुए देखे, सब नीचे उतर गए गंगा जी में, डुबकी लगा रहे वो देखिए, वो देख सवाई नीचे नहीं हुए से। तैरना तो आता नहीं, वो बंधे होते हैं ना, चढ़ते कैसे हैं यार, खींच लेते होंगे लोग, रस्सी से बंधे होते हैं यार। वो देखिए और भी आ रहे हैं, देखो ठीक है जी, ख्याल। एक तो चढ़ ही नहीं पा रहा, देखो ना। बहुत ज़्यादा हो रहा है इसमें लोड, इस नाव में ज़्यादा लोड हो रहा है। नीचे कैसे घुस गया दिख रही है। कपड़े मत खराब करो। चोर उचक के है उधर।
लिखा हुआ था वहाँ पे। वापस आ जाओ वापस। देखो बोट चलेंगे अभी गंगा जी पे। देखो अभी क्या कर रहा है। देखो इधर बनाया मैंने पानी का नाला बना रहे हैं। एक और बनाऊंगा। ठीक है वहीं बनाओ वहीं पे खेलो। इधर इधर नहीं वहीं पे। बस तो बना के आपको दिखाता हूँ 2 मिनट में। ओके। थोड़ी खुदाई करनी पड़ेगी। मुझे देखिए बोट चल पड़ा। हे गंगा मैया रक्षा कर ले। बोट बहुत नीचे गए अब जो। ये देखो दोस्तों, मैं ट्रायंगल शेप का बना रहा हूँ। देखिए फिर से आ गए तो। देख रहे हैं पहाड़ों के बीच में से पानी निकल रहा है। सब गंगा जी में मिल रहा है।